नमस्कार दोस्तों, टेक्सटार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों ये वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ ये कमाल का बोया का माइक है। दोस्तों काफ़ी कमाल का माइक है। आप अगर एक यूट्यूबर हो तो आपको बहुत ही काम आने वाला है दोस्तों ये माइक। तो देखते रहिए पूरा ये वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए अभी दोस्तों डायरेक्टली इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। तो कुछ कमाल का केस दिया हुआ है, लेदर जैसा केस है दोस्तों इसका। तो देखते हैं क्या है इसमें और कंटेंट्स। तो दोस्तों ये भी एक ऑडियो जैक दिया हुआ है यहाँ पर, और ये हमारा फाइनली एक माइक आ गया हमारे पास दोस्तों। तो दोस्तों यही है, कुछ सिंपल सा माइक है, बोया का है दोस्तों। यहाँ पे है 3.5 mm का ऑडियो जैक, और यहाँ पर एक है कंपार्टमेंट जो कि राउंड घुमाने से आपका खुल जाता है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक बैटरी लगानी होती है, जो कि ये बैटरी से ही माइक काम करता है। तो वापस से मैं इसे पहले तो बंद कर देता हूँ। ये स्मार्टफोन के लिए बटन है और ये कैमरा के लिए है। अगर हम ऊपर की तरफ करें तो हमें कैमरा के लिए यूज़ करना है, तो ऊपर की तरफ कर देना है दोस्तों। और अगर हमें स्मार्टफोन के लिए माइक यूज़ करना है तो हमें स्मार्टफोन पे कर देना है। और तो दोस्तों और यहाँ पे इसकी क्लिप दी गई है। अगर हमें इसे कहीं भी अपने शर्ट टी शर्ट पर रखना है या कहीं भी इसे इंस्टॉल कर देना है कंपार्टमेंट को, चलिए अपने माइक के ऊपर दोस्तों। तो माइक भी कुछ ऐसा है, सभी माइकों जैसा ही है ये भी। यहाँ पर पॉपअप दिया हुआ है ऊपर की तरफ, और यहाँ पर है दोस्तों क्लिप दिया हुआ है। आप अपने टी शर्ट पर या फिर शर्ट पर आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं दोस्तों। काफ़ी कमाल का माइक है, लुक में भी ब्लैक कलर का है माइक दोस्तों। और ये माइक है बोया का दोस्तों, बोया कंपनी का। तो ये वायर कुछ है 5 मीटर का लंबा है इसका दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अभी ये हम अपने ये ऑडियो जैक को भी वापस से एक बार टेस्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये ऑडियो जैक बड़ा वाला है 3.5 mm वाला नहीं है। आप ये वाले जैक को हम फ़ोन में नहीं, किसी भी बड़े स्पीकर में या तो हमें एम्पलीफायर में लगाना हो तो हम इसे लगा सकते हैं दोस्तों। तो ये पीछे की तरफ से कनेक्ट करना है हमें इसको डायरेक्टली, और ये कनेक्ट हो गया दोस्तों। अभी हम इसे एम्पलीफायर या कोई भी बड़े साउंड के लिए यूज़ कर सकते हैं दोस्तों ये माइक को दोस्तों। तो अभी मैं इसे निकाल देता हूँ और इसे साइड में रख देता हूँ। तो अभी मैं आपको स्मार्टफोन में चेक करके दिखा देता हूँ ये माइक। ऑडियो जैक में ये कनेक्ट कर देना है माइक। तो ये कनेक्ट हो गया है हमारा माइक। तो अभी हम इसकी एक बार रिकॉर्डिंग चेक कर लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर मैं अभी साउंड टेस्ट के लिए अभी देख लेता हूँ एक बार रिकॉर्डिंग करके, कैसी है इसकी रिकॉर्डिंग क्वालिटी और साउंड क्वालिटी कैसी है इस माइक की। नमस्कार दोस्तों, टेक्सटार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों अभी ये मैंने रिकॉर्ड कर लिया है और एक बार इसे हम प्ले करके देख लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, टेक्सटार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी कमाल का माइक था। तो उसने साउंड टेस्ट में काफ़ी अच्छे से परफॉर्म किया दोस्तों माइक ने। रहा इसका साउंड टेस्ट भी दोस्तों, बैकग्राउंड नॉइज़ को काफ़ी हद तक कम करके और अब मेरी आवाज़ को इसने रिकॉर्ड किया था दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप इसे ख़रीदना चाहें तो ये मैंने ऑनलाइन से ही ख़रीदा था। अगर आप भी ख़रीदना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जाके चेक कर सकते हो। ये वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, और बेल आइकन भी दबा देना। आपके कोई भी सवाल या सुझाव हो तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लेना। मैं मिलता हूँ आपको बहुत ही जल्द एक कमाल के टेकी फ्रेश वीडियो में। आपका दिन शुभ रहे।